और तो तेरा कॉल करूंगा, तेरी खांसी ठीक करके रहूंगा। रुक जा तू, अभी डॉक्टर को बुला रहा हूँ। बुला के लाना, रुक जा तू। हाँ जी। डॉक्टर साहब यूरो इसकी खांसी वो है, बहुत हैरान कर रही है, कई दिन से हैरान कर रही है, सुई लगाओ इसके। चलो जी, आपका आज इसकी खांसी देखते हैं। खांसी ठीक करो इसकी। हाँ।